नमस्कार दोस्तों, मोबाइल मैकेनिक में आप सभी का स्वागत है। आज हमारे रिपेयरिंग टेबल पे है सैमसंग J5। ये फ़ोन स्टार्ट हो रहा है तो हमारे रिपेयरिंग टेबल पे क्यों है? वो इसलिए क्योंकि ये फ़ोन चार्ज नहीं हो रहा है। कस्टमर इसे यूनिवर्सल चार्जर से चार्ज कर रहे हैं, जो कि बहुत इरिटेटिंग है ना? तो चलिए रिपेयरिंग शुरू करते हैं। अगर किसी फ़ोन में चार्जिंग का फॉल्ट है तो सबसे पहले चार्जर कनेक्ट करके हम उसके बैटरी कनेक्टर पे वोल्टेजेस चेक करेंगे। ब्लैक प्रोब जाएगा ग्राउंड पे और रेड प्रोब जाएगा बैटरी कनेक्टर के पॉजिटिव पॉइंट पे। यहाँ इस बैटरी पॉइंट पे हमें कम से कम 3.7 और ज़्यादा से ज़्यादा 4.2 से 4.3 वोल्टेजेस मिलने चाहिए, लेकिन यहाँ पे हमें मिल रहा है आधा वोल्टेज और वो भी कंटिन्यूसली गिर रहा है। तो अब हमें इस फ़ोन को खोल के देखना पड़ेगा कि प्रॉब्लम कहाँ है। प्रॉब्लम चार्जिंग सॉकेट में हो सकती है, चार्जिंग आईसी में हो सकती है या चार्जिंग लाइन के किसी कंपोनेंट में हो सकती है। तो सबसे पहले हम इस फ़ोन के सारे स्क्रूज को खोल लेंगे। सैमसंग के सारे J सीरीज़ फ़ोन को खोलने का तरीका भी बड़ा इंटरेस्टिंग है। इनमें स्क्रूज भी आते हैं और ग्लू भी आता है। तो मैं चाहता हूँ कि आप इस फ़ोन को खोलने के प्रोसेस को थोड़ा ध्यान से देखिएगा। अब इस फ़ोन में इस कॉम्बो के किनारे के साइड्स पे ग्लू भी आता है। तो अब हीट गन को एक माइल्ड टेम्परेचर पे सेट करके इस कॉम्बो को चारों किनारों से थोड़ा थोड़ा हीट अप कर लेंगे। ध्यान रखिएगा डिस्प्ले के ऊपर हीट नहीं देनी है। अब इस फ़ोन के पीछे की तरफ देखिए, एक साइड थोड़ा पतला है और एक साइड थोड़ा मोटा है। हमें पतले वाले साइड से इस मिड फ्रेम कवर को खोलना शुरू करना है। अब आप यहाँ देखिए, ये कॉम्बो एक मिड फ्रेम से ग्लू की मदद से चिपकाया हुआ है। आपको ये पूरा मिड फ्रेम उठाना है। सिर्फ कॉम्बो को उठाने की कोशिश मत कीजिएगा, नहीं तो आप टच प्लेट को तोड़ देंगे। प्रायर टूल को मिड फ्रेम कवर के आर पार निकाल दीजिए और धीरे से पूरे मिड फ्रेम को उठाइए। मिड फ्रेम कवर की ग्लू को काटते हुए पूरा मिड फ्रेम कवर उठा लीजिए। ये 3.5 mm ऑडियो जैक का कनेक्टर है, इसे डिस्कनेक्ट कर लीजिए। ये बेल्ट डिस्प्ले और टच की बेल्ट है और ये बेल्ट फ्रंट कैमरा की बेल्ट है। मेन कैमरा के जस्ट बाजू में एक काले रंग का स्क्रू है जो फ्रेम को मदरबोर्ड से जोड़े रखता है। इसे अनस्क्रू कर लीजिए और अब आप इस मदरबोर्ड को उठा सकते हैं। मेन कैमरा को भी डिस्कनेक्ट कर लीजिए ताकि जब हम मदरबोर्ड पे काम करें तो उसे कोई नुकसान ना पहुंचे। अब सबसे पहले हम चेक करेंगे कि क्या चार्जिंग सॉकेट फ़ोन के मदरबोर्ड तक वोल्टेजेस पहुंचा रहा है। ब्लैक प्रोब कहीं भी ग्राउंड कर दीजिए और रेड प्रोब से हम चेक करेंगे चार्जिंग सॉकेट का आउटपुट वोल्टेज। चार्जिंग सॉकेट पूरे 5 वोल्ट मदरबोर्ड तक पहुंचा रहा है, यानी कि ये चार्जिंग सॉकेट बिल्कुल सही है। तो अब हमें इस मदरबोर्ड में वो गोल्डन पॉइंट ढूंढना होगा जहां पे V चार्ज लिखा होगा। V चार्ज का फुल फॉर्म है वोल्टेज फ्रॉम चार्जर। फोन के इस साइड पे तो कोई भी गोल्डन डॉट नहीं है। इन थर्मल प्लेट्स को हटा के देखते हैं, शायद वो इसके नीचे हो। इनके नीचे भी नहीं है। अब थोड़ा मुश्किल है। अब हमें वो कंपोनेंट ढूंढना होगा जो चार्जिंग सॉकेट से निकले हुए पूरे 5 वोल्ट्स को एक्सेप्ट करता है। अब इस मदरबोर्ड में इस कैपेसिटर को ध्यान से देखिए। इस कैपेसिटर का ये वाला पॉइंट, ये V चार्ज पॉइंट है। यहाँ पे चार्जर के पूरे 5 वोल्ट्स पहुंचने चाहिए।
तो अब हम एक जंपर वायर लेंगे और चार्जिंग सॉकेट पे जो आउटपुट वोल्टेजेस हैं उन्हें यहाँ पे इस कैपेसिटर पे जंप करा के इनपुट कर देंगे। अगर ये फॉल्ट उससे सॉल्व नहीं हुआ तो फिर हमें इस फोन में एक 4.2 वोल्ट का जेनर डायोड लगाना पड़ेगा। जंपर वायर के बारे में तो आप सब जानते ही होंगे। थोड़ी सी प्रैक्टिस से आप सभी माइक्रो सोल्डरिंग स्किल्स को मास्टर कर सकते हैं। जब भी आप सोल्डरिंग या डी सोल्डरिंग करें, सोल्डरिंग फ्लक्स पेस्ट का इस्तेमाल ज़रूर करें। ये कनेक्शन बैठ गया चार्जिंग सॉकेट पे और अब इस जंपर वायर को हम बैठा देंगे इस कैपेसिटर पे। इस कैपेसिटर को इस मदरबोर्ड में वो वी चार्ज पॉइंट ही समझिए जो हम ढूंढ रहे थे। यहाँ पे 5 वोल्ट्स पहुंच चुके हैं। अब देखना यह है कि क्या ये मदरबोर्ड उन 5 वोल्ट्स को प्रोसेस कर रहा है। जी हाँ, बिल्कुल कर रहा है। बैटरी के पॉजिटिव पॉइंट पे 4.28 वोल्ट्स हैं। इसे आप कंप्लीट वोल्टेज या 100% वोल्टेज कह सकते हैं। और BSI वोल्टेजेस भी परफेक्ट हैं। BSI मतलब बैटरी स्टेटस इंडिकेटर। अब मैं 100% यकीन के साथ कह सकता हूं कि ये फ़ोन बिल्कुल वैसे ही चार्ज होगा जैसा इसे होना चाहिए। काम फिनिश हो गया है, लेकिन फ़ोन को असेंबल तो करना ही पड़ेगा। यहाँ इस मिड फ्रेम में कोई मेटल पार्ट नहीं है, तो कोई शॉर्टिंग का खतरा नहीं है। तो हम मदरबोर्ड को वैसे ही बैठा देंगे जैसे ये पहले बैठा हुआ था। सॉरी, मेन कैमरा लगाना भूल गया। अब ठीक है। अब ऑडियो जैक के कनेक्टर को बैठा दीजिए, डिस्प्ले के कनेक्टर को बैठा दीजिए और फ्रंट कैमरा भी अपनी जगह पे वापस बैठा दीजिए। और अब सबसे पहले वो स्क्रू लगा दीजिए जो मदरबोर्ड और मिड फ्रेम को जोड़े रखता है। अब आप लगा सकते हैं आपका चार्जर और ये फोन दिखा रहा है कि ये चार्ज हो रहा है। वेल डन। अगर ये गैप आपको परेशान कर रही है तो मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे लाउड स्पीकर बैठता है। अब मिड फ्रेम कवर बैठाने के लिए फ़ोन को नीचे की साइड से सबसे पहले मिड फ्रेम कवर में बैठाइए। और अब स्क्रूज लगाने से पहले एक आखिरी बार वोल्टेजेस चेक करेंगे। चार्जिंग वोल्टेजेस ओके, BSI वोल्टेजेस ओके। और जब तक हम स्क्रूज बैठाते हैं उम्मीद करते हैं कि 59% से बैटरी 60% पे चार्ज हो जाए। अभी भी 59 ही है, थोड़ा और समय देते हैं। तो दोस्तों, अब जब तक हम फिर मिलें, अपनी लड़ाई खुद लड़ते रहिए, कभी हार मत मानिए और अभी मत जाइए। इस वीडियो को 60% पे बैटरी आ जाए फिर ही एंड करते हैं। ओके, 60%। तो फिर मिलेंगे एक नए मिशन के साथ इसी जगह।